दया, अरे क्या हो? क्या है? अरे क्या क्या है? कितनी देर है खाने को? बापूजी रात देखते देखते 3 गिलास पानी पी चुके, ये चौथा गिलास पी रहे। ला रही हूँ, पहले टप्पू को तो आने दीजिए। हो टप्पू अभी तक ऑफिस से आया नहीं है। मजाक कर रहा था। अभी खाने के टाइम पे कहाँ गया टप्पू? वो क्या है, आज मैंने स्पेशल आइटम बनाई है ना, तो वो देने के लिए मेहता साहब के घर पर भेजा है। अरे वाह, आज स्पेशल क्या बनाया है? बैंगन का बर्गर। बैंगन का बर्गर? अच्छा, टप्पू के लिए बनाया है। हमारे लिए जो बनाया वो तो लेकर आओ। नहीं, आप सबके लिए यही है। दया, तुम